which are very, very basic. Any planets which are in the lower portion of the chart, like 6th house, 7th house, 8th house. These are the planets which will give you trouble, which will give you fear, especially the 7th house planets. Why? Because the planets which gets digbali there is a Saturn. So you like it, you do not like it, that planet will have the effect of Saturn in it. So any planet in the 7th house is going to create fear inside you. That is going to create problems for you. That is going to push you to the limit. So when people say, you know, Jupiter in the 7th house, do not make temple at home, because you do not know what the fear is going to get created with the 7th house planet. So when you have a Shukra in 7th house, Mercury in 7th house, you will have fear of paperwork. You will have fear of relationships, siblings, while traveling. All the fears will come of the Mercury will come when the Mercury is in 7th house. Especially if they're given the exam regarding the title, extremely fearful. So when the planets come in 7th house, these are the planets which are going to create fear inside your head. So it's better to learn about them. The best way to win these planets is, the more you know about, like Jupiter 7th house, the more you know about religion, better you can control it. So it's not always easy to be ignorant towards the religion when Jupiter is in 7th house. When planets are in 1st house, 2nd house or 12th house, eastern direction, these are the planets which will grow, which will grow you, will improve you towards a self-improvement, will make sure that you learn something new. And this is for your spiritual growth. This has nothing to do with the money. These are the planets, I mean, Dasha will run up these planets, you will spiritually grow up above the horizon. Planets in 3rd house, 4th house, 5th house. Very comfortable planets. These are the ones which will give you a sense of security. Like you enjoy only when you feel secure, you learn something. People who are learning Jyotish, when they are insecure, 5th house, it's not going to work. The first thing is you should calm your anxiety. So when you're secure, these are the planets. I mean, any dasha will run 3rd, 4th, 5th house. Like Mercury is a kark of a smell. And what happens when you smell something, smell which is familiar to you, you feel secure. Food, the smell of food will make you secure. In your house, you feel secure because you know that nothing can go bad here. Any planet in 3rd, 4th, 5th, security. 9th, 10th, 11th, they will make you uncomfortable. They will push you above, always above what you actually deserve. Because these, I mean, 10th house planet, it's exactly on the horizon, top of the planet, peak. So any planet which is in the peak of your chart, this is the planet which is going to make you uncomfortable, will push you for your goals, will make sure that you make new friends, new circles, like 11th house, new circles. Does not matter how innovative you are, you will take risk for the desires. So whenever these dashas will come, I mean, even before even you look into which is the planet, just look where it is placed in the house, whether it's a east, northeast, southeast. And based on that, what you can do is a very simple thing. You can do the vastu of the house, depending on your chart. That's how the astuvas is done. East, west, north, south, very basic configuration. So when any planet dasha will run, what will happen is, let's suppose you started running the Mars dasha, Mars 4th house. You will start feeling secure within the house and you'll start collecting the objects will start coming in. This is how the graha works. Even before the event happens, a lot of things starts happening. Things, people, even the names of people who will surround you. Like when you will run the Surya Dasha, people whose names represents light, like Jyoti, Deepak,
These are the people who will start coming in. Mars, Shakti. I mean, 11th house, I have 11th house Mars. I had very few friends in my life. One of them, Shakti. One of very close friends from nursery till the day he died. So even the people who will surround you will have particular names according to the planet only. You can see that your husband's. I mean, I taught in one of the lectures. You guys didn't pick it up. Technique and say, you know, figure the rest of the things out. Seventh house Saturn, husband's name is like the servant. Very simple. Saturn is a servant. So the name of the husband is something like the servant. So how is the Rahu name? You know how are the Rahu names? Double A's, double C's, double K. There's something extra in the name. Something in which you have to open your mouth wide open. Ketu names. Half broken letters. Nobody can pronounce it properly. Nobody can shout your names. Why? Because these are the Ketu names. No, I'm not even going to answer your questions like this. Sun and Saturn, Mars and Rahu. If you can't figure this thing out by now in this course, you should think deeply. Because this is the observation you need to do in your life. I'm just giving you this is how you need to do it. So sometimes when we have to see whether the person is right for us or not, what you do is, this person is coming for me for the money. My second house is the planet, which is Venus. Should I deal with him in the money or not? His name should signify the Venus. Venus in Mercurian sign, he should have two or three names, or the names which is very fancy, like a girly name, even if he's a boy. Mars in Libra sign, the name of the boy will be also like the female, a very feminine name. Because there's a Rashi effect. So even before the plant will start giving you results, even before you look into the chart, like whenever I will look at the chart of Vijayalakshmi, before even I will look at anything, what I will look at is the combination of Mars and Venus in her chart. There is Mars and Venus linked in her chart. Without even looking at chart, I know by her name there's a Mars and Venus linked. Why? Because look at the name. I know Vijayalakshmi. I mean, you look at your name, who can tell you that Mars and Venus is not linked in your chart? If you cannot do this at this point of time, if you're not pushing your limits, every single lecture, I'm going to push your limit. I'm going to make you uncomfortable. I'm going to feel like you should feel like you do not know anything. The reason being is, the moment you will become uncomfortable, you will start learning. I mean, at least I have studied only because of this. I mean, I studied the complete electromagnetic theories. Reason being is because Karthikeyan Vasudevan Iyer, one of my very good friends, he was genius. And I was feel like he used to give me complex every morning when he was in college. That I finished the hate, I finished this particular book. I was like, I'm a duffer in front of him. And if you do not feel that insecurity inside you, if you're not feeling uncomfortable to make predictions now. Now, Pallavi New lives Mars and Aries. Wonderful. This is going to all these simple things. I will look at the Mars Venus conjunction and I will give you the first remedy of Mars Venus conjunction. I'll say improve either one of them, depending on what the combination is now. Like, look at the Rituudhar chart. His Jupiter is very prominent in her chart. The first remedy has to be given of the Jupiter in her chart. Nothing else. That's the only one planet which is controlling the complete chart. Without even looking at her chart, I know that Rituudhar, whenever she will come to me, this is the one planet I have to look in her chart. For Sachi, I have to look Ketu. But Ketu has afflicted the Mercury in her chart. See, she screen goes blank. Mercury. Chaya, you know that which planet is going to be the effective in the name of Chaya? Saturn. I don't even have to tell you now. See, this is what I'm telling you.
Saturn, sir, but I can't. So how can I help that? That's the most effective plant in your chart, because that's a mantra all throughout your life. People have said Chaya, Chaya, Chaya. So you know that she is never going to be in the front. Surya is already getting damaged, not going to get the credit. Lot of hard work, good shoulders, have to pick up a lot of weight. Good shoulders. The name of effect, Chaya. It's active right now. When the name is there's another name which is used to pick a lot of weight. Bhumi. There's another name. Whenever I see the name Bhumi, I always say, you know, please change the name. Why you want that girl to carry so much pressure and burden on her? A Bhumi has to be very, very go through a lot of transformations in her life. Not good for father, name of Bhumi. You can test any name, you know, you can test anywhere. Whenever you hear the name Bhumi, tell her your father's life is not good. It's really, really bad. So all this, which why I'm telling you this, is looking at different names, looking at different people. Rajiv V, you know that there's no plants in the back of the chart. The 12th house is damaged. Need to go in expenses in the 12th house. Rajiv V has to do a lot of things in the 12th house. Start donations, Rajiv V. Noted, sir. Thank you. That's why I know the name of Bhumi, no, it's not a good name. Whenever I see name Bhumi, I always tell people, please change the name of the girl. Like other day, you know, I was driving in this car, UK12 F0606. So 12, F is a sixth letter in the alphabets, 0606. And he was driving some small car, you know, Alto, Celerio, something like this was the car. And I was like, you know, his car is about to go away. Reason being is because he has so much debt now, 66666 he has collected throughout. So even before you look into the specific dashas, houses, antar dashas, please look for all these things as well. Because all this cosmic pattern which is around you, which client has accumulated, is coming to you for a reason. A client comes to you for a very particular reason. And the reason is because you are running that dasha, that you are attracting that client. Very simple. Either you are reading about that graha, first thing, either just like you start reading about childbirth, you will see the people who have childbirth issues started coming into your office or in your life. They're only asking about childbirth issues continuously. So you have activated it. Now it is going to solve through you only. When you read about job issues, career issues, a lot of people will come through that. Or either you start running the dasha, let's suppose you start running Mars dasha. Now 666, I mean, trick. It's a complete trick house. 6666. And you're going to create the sixth Rahu. Four times. So always choose. I mean, you always choose the numbers if you have the option. Or at least look for the limits when you're going to buy anything. I mean, I was going for some meeting to meet someone. I look at that car in front of me. I was looking for limits. I said, okay, I will go in some other day. I turned back. Reason being is I know what's going to happen over there. And the thing is, I was going for negotiation for someone else. That somebody was complaining that he's not giving me the land, he's not giving me the money. You go and please negotiate. So I know what is going to happen over there in the meeting. That's okay, I'll do it someday else. Which number should be chosen? Which plant is good in your chart? Very simple. What name should be chosen? BPHS says in chapter 1, please name yourself on the best or the strongest plant placed in your chart. It never says moon. We use moon because moon is the most receptive planet, and that is going to affect us very easily. And if you want to try it, try this with every one of you. I want to give you this particular remedy. Try it.
and you do it one for 1 week, next week and you meet me, and if it doesn't work, now you come back and tell me that it doesn't work, because I know it's going to work. It's that effective. Let's suppose you have a problem with the Surya, like Chai has a problem with Surya. So what you do while taking shower now, you start chanting the name of Surya. If possible, Surya Sahasranam while doing taking the shower. Because what you're doing is, like a lot of people do Ram, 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 Ram while taking showers. So Ram is also Surya Vanshi. You can take the name of Ram as well. Or you can take the Krishna for relationships or for bringing a lot of peace in your life, whichever way you want to do the Krishna. But while taking shower is because now your body is in an absorbent state. So that's why I'm telling you, do the Surya, because that's opposite of Saturn. When Surya will increase, your ability, the Saturn will go down. This is about to happen. So whichever plant is good or bad in your chart, whichever plant you want to pacify, whichever plant energy you want to increase in your life, while taking shower and, you know, while you get dressed up during that particular moment, keep on chanting. So if you want money in your life, a very simple remedy for money. Want money in your life while chanting, do the Lakshmi Sahasrara now. Do it very quickly. The more you're going to do it while taking showers, or just after the shower, while you prepare for your puja and all the other things, this remedy gives results. This remedy gives results in unbelievable manners, which nobody can expect. Oh. Rahul is a very common name, and for some reason I have two very important persons in my life named Rahul. Is it because I have Rahul in Lagna? Rahul, same. And secondly, Rahul does not have any meaning, right? Rahul, if you see the name of meaning of Rahul, what does it actually mean? I have searched a lot and I found out that they say the person who wants to go on the tough path. It's a completely moon name. The letters of moon have been repeated 3 times. That's why it is completely moon Rahu, or the Rahu extreme combination. Okay. Induji, yes ma'am. Atma Karaka Madasha or Mati Karaka, especially the Atma Karaka Madasha will help out. And sir, would you mind telling something about my name? Preeti. Saturn moon combinations. Saturn is either reflecting moon or moon is either getting reflected by the Saturn. That's why problem in the profession, not getting the right path. I have to change several times. That's right. Saturn is not affecting the moon. However, yes, profession has been. You should see very clearly. There will be some connection. So wouldn't there be Ketu connection also with the Riti? Dots, because of the polka dots you are saying. No, also the Pra is coming, right? So I'm looking at the address, you know, Saturn moon, that's what come to my head. In 5th house in 7th Rashi and moon in 10th house in 12th. Case solved. You know, case solved. I know that. Moon in 10th house. 10th house belongs to which particular plant? Oh, okay. And I thought my Saturn is never related to moon. Oh, yes. Okay. Got it, sir. That's why when I predict now, I'm so confident about it. I know somewhere something is missing. You just need to figure it out. Anyhow, that's why I didn't say that it is not connecting. I was like, okay, when the class gets over, I'll sit down and see, and then probably I'll figure out how the dots combine. And so you're right about Rahul as well. My husband's name is Rahul, and his moon is exalted in 7th house.
moon, I mean, see, Rahul name is, it's exact, it's a name of moon completely, but it has also got the Rahu effect. So whoever person gets it, he is automatically running the moon Rahu. Yes, it is so actually. So he's always living in the delusion of what is actually happening. He said your Jupiter is prominent. Yes, ma'am. Yes, okay. This is what I said. So what is the... You said it's in the 9th house, you said, which is again a prominent, right? Yes, ma'am. 9th house. I said Jupiter is the most important planet in the chart. And this is... You should always do the remedies of Jupiter first. So Jupiter is Guru. Jupiter is higher knowledge. Jupiter in 9th house. According to all the three codes, my Saturn is going to be running. Okay. And that is a lot of 10th and... Chai Bhati. Chai Bhati. Okay, sir. Chai Bhati. Leo Lagna and Saturn in 12th. मैं बता रहा हूँ आपको चाय बाटी. ठीक है सर. आप ना कहीं पे लंगर होता हो, कहीं जैसे construction site चलती हो, या जहाँ पे कुछ जो बहुत मेहनत करने वाले लोग होते हैं ना, जो बहुत वजन उठाते हो, उनको चाय पिलवा दीजिए, चाय बिस्किट, इतना सा काम. Right sir. And sir, my one more thing, sir. My Mars retro in 10th house. Ma'am, you don't need any other remedy. I'm telling you, you do not need any other remedy. This is one remedy. Chai pilwa dijiye. Right. जो भी आपके घर में आ रहा है, दिख रहा है, जा रहा है, काम करने वाला है, माली है, ड्राइवर है, कारपेंटर है, जो भी काम करने के लिए आते हैं डेली बेसिस पे, सिक्योरिटी गार्ड्स हैं आपकी सोसाइटी के, चाय पिलवाइए, चालू करिए इतना काम. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. यस पूजा जी. Sir, it's a bit strange, but my entire family, we have got two names. My son has got two names, Madhav and Athar. Okay. It's very confusing since you told about names. Now it's like entire family has got two names. Mercury afflicted in the complete family. There's something to do with the girls. Like some girl got wrongly married in the family. Ask your husband. Husband or father's side? Father's side. Ask your husband, because if you do not know, ask your father or ask your husband as well. Someone got married wrongly in the family. Some girls when they give the curse, no. That's why you find a lot of mercury issues in the family. At this platform, if I must say, there was somebody who came to our family and was hurt badly. So. Do the remedies. At least start pacifying. If the person is alive. No, she is not alive. Then the Shraddh is coming. 15 days, okay. book Panditji. For complete 15 days. Tell him now. 15 days, come to my house. Please eat every day. Charge whatever money you want to wish. Okay. Because these 15 days, make sure every single day somebody eats at your house. Some Brahmins eat at your house. Mm-hmm. Because some tithi, somebody would have gone. Somebody which we don't remember. So what Indians do is, they say, okay, on the Amavasya, whoever we have forgot, we'll do an Amavasya. Yes. But instead of that, why not do it on all the 15 days? Why do you not do the shortcuts? When you do the Sarvapitra Amavasya, do the complete Tarpan as well. I had watched one of your videos in which you had talked about the place and the name and that for all the planets. So, I realized that mine is probably Moon Mars. Okay. So, yours is completely Mars. You know your name. Yeah. We know that your Mars is somewhere very prominent. Yeah, it's in the 7th house. So changed it to Dhan. You have to protect your spouse. You tell me this. I mean, your name is telling the complete story of your life. Raksha. So I'm only 21, so I don't know about that yet. But I wanted to ask, so I changed it to Dhanishta and my Mars is in Dhanishta. Again Mars. Yeah, exactly. So, but Dhanishta in that code was saying there would be Jupiter and Sun. Which one do I have to take? Use Raksha. It's a good name. Amish Chabra. Good evening, Dipanshuji. Good evening, ma'am. आज मेरी किस्मत है, मैं बहुत लकी फील कर रही हूँ मैं आपसे बात कर पाई. एक्चुअली दीपांशु जी, मैं थोड़ा सा बताना चाहूंगी कि 2009 में मैंने भारतीय विद्या भवन से पीएचडी किया था. ओके. फिर मैंने आप
हाँ जी, तो के एन राव जी के उस टाइम तो काफी हमें लेक्चर्स वगैरह भी एक दो हुए हैं। हाँ, और पीक पे थे, पीक पे थे उस टाइम पे 2008-09 में। हाँ जी, मैं तब से प्रोफेशनली कर रही हूँ, लेकिन आपकी वीडियोस फिर मैंने देखनी शुरू की और मैंने आपके सारे कोर्सेज बाय किए। सच बताऊं दीपांशु जी, मुझे ऐसा लगा कि मुझे कुछ नहीं आता। नहीं, ऐसा नहीं है, वो एक्चुअली क्या है कि यू नो देयर इज अ डिफरेंट वे टू लुक एट थिंग्स, हमेशा नाम नया पर्सपेक्टिव होता है। नहीं, फिर भी दीपांशु जी, आपका जो मतलब कि जितने कोर्सेज मैंने किए, मुझे ऐसा लगा कि बहुत डीप नॉलेज है आपके अंदर और ये गॉड गिफ्टेड होता है, ये कुछ पढ़ने से या सीखने से कभी नहीं आता, ये तो ब्लेस्ड हैं आप और आपसे सीखने वाले सभी ब्लेस्ड ही हैं, मैं तो ये बोलूंगी। मेरी बहुत दिली इच्छा थी कि मैं आपसे कोर्स करूं, लेकिन मैंने मेल मेरे से मिस हो गई और मेरा ये कोर्स निकल गया, तो मैंने सोचा ये लास्ट की जी, तो बस ये आज की वाली क्लास तो मेरे बिल्कुल सर के ऊपर से गई, तो मैंने सोचा, मैंने कहा चलिए आपसे बात करने का बस मुझे मौका मिल जाए। कोई नहीं, आप एक्चुअली मिगेल साहब अभी से स्टार्ट किया, आपने आप बैक लेक्चर्स में जाएंगे ना तो आपको बहुत सारी और चीज़ें मिलती चली जाएंगी, और सेकेंडली पावर पॉइंट्स आपके पास हैं तो, और उसके लिए इसके अलावा जो भी डाउट्स रहेंगे आप लोगों के, उसके लिए मेंटरशिप सेक्शन है, और जो भी रिसर्च है उसके लिए अलग सेक्शन है। तो एक्चुअली इट्स लाइक कि वो कंबाइन होता चलेगा, आपके जो डाउट्स रहेंगे ना कि ये काम नहीं करा, मतलब होता है कई बार नहीं, कई चार्ज का नहीं काम करेगा, मेरे को पता है बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट्स आएंगे कि नहीं काम कर रहा मेरा सर ये वाला कोड, तो उनको हटाने के लिए ना मेरे को पता है वो कहाँ पे काम नहीं करेगा, वो मेरे को पता है। एक बार दीपांशु जी, मैं जब पीएचडी कर रही थी तो क्लास में कोर्स करते करते मेरे सारे आसपास सभी स्टूडेंट्स आ जाते थे चार्ट दिखाने के लिए, तो के एन राव जी जा रहे थे साइड से, तो उन्होंने मुझे अपने रूम में बुलाया, मैं डर गई, मैंने सोचा बहुत गुस्सा करेंगे कि अभी तो कुछ भी नहीं आता और मैं प्रेडिक्शन कर रही हूँ, तो उन्होंने मुझे अपने रूम में बुलाया और उन्होंने मुझसे पूछा अपना चार्ट दो मुझे, बड़े गुस्से में उन्होंने बोला, मैंने अपना चार्ट दिया उन्हें, तो उन्होंने बोला कि तुम्हें प्रॉब्लम है, जब तक 8th हाउस एक्टिव नहीं होता तो तुम एस्ट्रोलॉजी में नहीं आती, कोई भी नहीं आता। मैंने कहा यस सर, तो उन्होंने कहा 2020 और 21 में तुम वर्ल्ड फेमस हो जाओगी और बहुत बड़े बड़े सेलिब्रिटीज तुम्हारे क्लाइंट्स बनेंगे। मुझे यकीन नहीं हुआ दीपांशु जी, और रियली मैं आपको बताऊं, मैं पिछले साल लंदन गई तो मैं ऐसे ऐसे लोगों से मिली कि मैं हैरान रह गई, मैं कभी सपने में भी नहीं सोच सकती थी, और उन्होंने कहा था 2021 में आप फिर से एजुकेशन लेंगी। हाँ। और आपके जो गुरु होंगे आप उनसे बड़ी कॉन्शियस हो जाएंगे और आपको लगेगा आपको कुछ नहीं आता, ये बात उन्होंने बोली थी दीपांशु जी, और मैं हैरान रह गई, लिटरली यही हुआ मेरे साथ। मैं आपके कोर्सेज सुन के मुझे लगा मुझे वाकई में कुछ नहीं आता। तो ठीक है, चलिए, तो के एन राव सर जी की इतनी बड़ी प्रेडिक्शन सच हुई है, आई मीन कि जितने भी प्लैनेट आपके 7th हाउस के आसपास होते हैं, मैंने एक बार दिग्बल पढ़ाया था, याद है, इसमें नहीं पढ़ाया, किसी और कोर्स में पढ़ाया था दिग्बल, हाँ योगिनी में पढ़ाया था दिग्बल। आप देखना जितने भी प्लैनेट आपके 6th, 7th, 8th में होते हैं ना, वो हमेशा आपको डर देते हैं, स्पेशली 7th हाउस में, 7th हाउस में जो भी प्लांट होगा वो आपको लाइफ में डर देगा, क्यों, क्योंकि वहां पे दिग्बल कौन है, सैटर्न, वो हमेशा आपको फियर ऑफ द अननोन रखेगा। पर सपोज कीजिए वहां पे मरकरी आ जाए 7th हाउस के अंदर किसी का, तो उसको हमेशा पेपर वर्क का डर हमेशा जिंदगी भर रहेगा, पेपर वर्क उसको हमेशा दिक्कत करता रहेगा, फ्रेंड्स हमेशा उसको दिक्कत करते रहेंगे, धोखे देंगे, परेशान करेंगे, प्रेशर बना के रखेंगे, नूतन व्यास का है, हाँ ठीक है, हाँ तुमको ना मरकरी का प्रॉब्लम तुमको लाइफ में रहेगा, इसलिए बोल रहा था लास्ट टाइम तुमको थायराइड का इशू, तुम बोल रहे थे कि नहीं है मेरा, ठीक है मैं कह रहा हूँ थायराइड है तुमको, तुम मानती नहीं है मेरी बात। नहीं सर, फिर से टेस्ट करा लूंगी, अभी है परसों, बट आई एम वेरी गुड फॉर लास्ट, एक लास्ट वीक से मेरी तबीयत बहुत बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। अच्छा, मीडिया आपने आइसक्रीम खाया है, खाया घर में आइसक्रीम भी खाया और बहुत सारे अमरूद भी खाए, ठीक है, बहुत अच्छी काम, मैं बोल रहा हूँ तुमको थायराइड का इशू, भगवान ना भगवान करे नहीं निकले, बट मुझको तुमको देख के लगता है तुमको थायराइड का इशू आएगा, मेरे को नहीं पता था तुम्हारा मर्करी 7th हाउस में, बट मर्करी 7th हाउस में आएगा तो क्या करेगा, प्रॉब्लम देगा, कोई भी प्लांट 7th हाउस में जाता है वो आपको डर देता है, प्रेशर देता है, बहुत सिंपल,
जो भी प्लैनेट आपके फर्स्ट हाउस के आसपास के होते हैं या फर्स्ट हाउस बैठते हैं, वो आपको सेल्फ इंप्रूवमेंट के लिए लेके जाते हैं, वो आपको हमेशा ऊपर उठाते हैं, वो हमेशा आपको ये कहते हैं कि आप अपने लिए, अपने उत्थान के लिए कौन सा काम करने वाले हैं। उनका पैसों से कोई लेना देना नहीं है। आप और यकीन आओ तो दूसरा घर देख लीजिए, पहला घर देख लीजिए और बारह घर देख लीजिए। परिवार है, आपकी कमाने की ताकत है, पैसा नहीं, कमाने की ताकत है सेकेंड हाउस, आपकी सेल्फ डेवलपमेंट है फर्स्ट हाउस, जो ट्वेल्थ हाउस है आपका स्लीप, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके आपके पूरे दिन में, क्योंकि जब आप सोते नहीं है ना दिन में तो आपका कॉग्निटिव काम नहीं करता। जो लोग अच्छी तरीके से सो पाते हैं उन कर पाते हैं, नेक्स्ट डे 10% स्लीप मिस करते हैं तो अगले दिन 25% आप इनफेक्टिव हो जाते हैं। बहुत सिंपल सा फंडा। जो भी प्लांट आपके फोर्थ हाउस के आसपास होते हैं, लाइक थर्ड फोर्थ फिफ्थ में, ये वो प्लांट्स हैं जो आपको शांति देने के लिए, आपके सिक्योरिटी के लिए, ताकि आपको डर फील ना हो, महसूस ना हो, आपको कंफर्ट जोन देने के लिए, उसके लिए काम करते हैं थर्ड फोर्थ फिफ्थ के प्लांट। और टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ के प्लांट आपको अनकंफर्टेबल जोन में लेके जाते हैं, आपको हमेशा पुश करते हैं हायर चीजों के लिए। आप जब भी देखिए आपके नाइन्थ टेंथ और इलेवेंथ की दशा जब भी आती है, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ प्लांट की, वो प्लैनेट आपको अपने घर से बाहर लेके जाता है, कंफर्ट जोन से बाहर लेके जाता है, कुछ ना कुछ नया करवाता है, सिखाता है, गर्म करवाता है, इलेवेंथ हाउस में नए सर्कल्स बनवाता है। वो इसलिए करवाता है ताकि आप अनकंफर्ट जोन को छोटेबल जोन में जाएं, कुछ नया टेरिटरी एक्सप्लोर करें और अपनी बाउंड्रीज को पुश करें। फोर्थ हाउस के प्लांट्स कभी ऐसा नहीं करते, थर्ड फोर्थ फिफ्थ के प्लांट्स सुकून देने के लिए सेफ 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 खेलते हैं। मतलब ज्यादातर प्लांट्स थर्ड फोर्थ फिफ्थ में हो इंसान के, तो इंसान मूवीज भी वो देखता है उसने पहले देख रखी होती है। रीजन बीइंग इज कि उसका जो डर है ना कि मूवी के अंदर और क्या होने वाला है, वो डर झेल नहीं पाता अंदर ही अंदर। नेटफ्लिक्स पे मूवीज ढूंढ रहे होते हो और आप जो मूवी को क्लिक नहीं कर पाते कि आप अंदर से इतने डरे हुए होते हो कि आपको लगता है कि नई मूवी देखने से मेरा जो अंदर की शांति है वो भंग होती है, वो आपको एक्सेप्ट नहीं है। तो इसलिए जब नेटफ्लिक्स के आप ऊपर जाते हो या प्राइम वीडियो प्लेटफॉर्म पे जा रहे हो, मेक ए 30-second रूल। हाँ, ये रूल मैंने अपने लिए बनाया क्योंकि मैंने देखा कि बहुत टाइम वेस्ट होता है जितनी देर में, क्योंकि मेरे पास टीवी देखने का टाइम बहुत कम होता है, मेरे को सिर्फ खाना खाते तो मेरे को टीवी देखने को मिलता है कई बार। तो मेरे को लगता है कि जब मेरे पास बहुत कम टाइम है, 10 मिनट का, 15 मिनट का, या खड़े खड़े मेरे को टीवी देखना है, तो आई मेड ए 15-second रूल्स कि 15 सेकंड के अंदर जो भी चीज़ पहले दिखाई देगी उसको देख लेंगे 15 मिनट, उसके बाद वापस अपना काम पे। उससे क्या होता है, आपका टाइम बचने लगता है और इंटरेस्टिंग होगा तो आप देख ही लोगे बैठ के 2-2.5 घंटे। पर वो 15 मिनट्स का रूल, 15 सेकंड्स का रूल इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि वो आपको अनकंफर्टेबल जोन में धकेलता है। आप नहाने के लिए पानी भी गर्म इसलिए करते हो, वो कंफर्ट जोन से बाहर आना ना बहुत जरूरी है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो थर्ड फोर्थ फिफ्थ की दशा चलती हो जिनकी। हाँ, 6 प्लैनेट्स इन थर्ड एंड फोर्थ हाउस मेगा बहुत मुश्किल है। 9th, 10th, 11th में जाना, नए दोस्त बनाना, नए दोस्त बनाने के लिए, नई टेरिटरी में जाने के लिए, नई जगह पे जाके रहने के लिए बहुत करेज चाहिए। मतलब जब मेगा बाहर गए होंगे ना, रोए होंगे बहुत ज़्यादा, बहुत दिनों तक रोए होंगे लगातार कि घर छूट गया है अभी। क्यों? क्योंकि सर, मैं हमेशा रोती हूँ और हर 4 साल में मेरे हस्बैंड का ट्रांसफर हो जाता है और मैं दुनिया ही घूम रही हूँ। बस मेरा 11th हाउस में सैटर्न है और 10th हाउस केतु है, तो मुझे लोग मिलते जाते हैं तो वो अच्छा है, लेकिन हमेशा होता है वो। ट्रू सर। ठीक है, तो ये जो कॉम्बिनेशन है ना प्लांट्स के अंदर, कि जो आप अपने आप को पुश नहीं करते, मतलब मेगा को मेरे को पुश करना पड़ा प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए, कंसल्टेशन के लिए, मेगा करो कंसल्टेशन, अच्छा करते। तो इनिशियली उसके अंदर बहुत रेजिस्टेंस था, बहुत रेजिस्टेंस कि नहीं करना, ये ऐसे नहीं करना, लेकिन ना उसको ना पुश कर करके उसको आगे लेके आना था। उसी तरीके से मेरे को पता है आप सबके अंदर वो बैठे जो फियर्स है ना आप सबके, उन सबको मेंटरशिप प्रोग्राम के अंदर मेरे को हटा देना है, क्योंकि जब तक वो डर रहता है ना तब तक ना आपको धक्का नहीं दिया है ना खाई से, खाई के अंदर एक बार उड़ने के लिए, आपको इतना पता चले कि आप उड़ सकते हो, तब तक ना आप डरते रहोगे, तब तक आप अपने लिए प्रोग्रेस नहीं करोगे। तो वो एक साथ, एक के साथ नहीं करना मेरे को, मेरे को सबके साथ करना था, उन सबके साथ। कि तुम्हारा जो भी फियर है ना, कि ये जो इनिशियल रेजिस्टेंस बना के बैठे ना कि ये नहीं खाना, ये नहीं करना, ये काम नहीं करना, मेरे को मैथमेटिक्स नहीं सीखना, रेजिस्टेंस है मैथमेटिक्स का तुम लोगों के अंदर, मैथमेटिक्स नहीं सीखना, हाथ पे कैलकुलेशन नहीं करना, तो वो रेजिस्टेंस तोड़ देने। क्यों? क्योंकि अब आप, मैं आपको लगातार पुश करता रहूंगा, लगातार बोलूंगा,
या तो ज्योतिष छोड़ दोगे या छोड़ दोगे, दोनों में से एक काम छूटने वाला है। तो अच्छा है कि आप ना अपने आप को अनकंफर्टेबल जोन में लेके जाइए, उससे क्या होता है अपना इंप्रूवमेंट होता है। तो अपने प्लैनेट्स देखिए और देखिए कहाँ पर सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस है, कहाँ पर ना मैं अनकंफर्टेबल नहीं होना चाहता, कहाँ पर मैं अपने सेल्फ डेवलपमेंट को नहीं देना चाहता, कहाँ पर मैं सेवंथ हाउस के प्लैनेट्स में दूसरों की तरफ ज्यादा निर्भर हो जाता हूँ। सेवंथ हाउस के प्लैनेट्स क्या करते हैं, वो दूसरे से वैलिडिटी लेते हैं पहले कि मैं ठीक हूँ। सैटर्न है ना वहाँ पे दिग्बली, तो क्या करते हैं दूसरों से वैलिडिटी लेते हैं। तो तुमको प्रेडिक्शन करना हो ना तो क्या बोलिए दूसरों को, जिसका भी प्लैनेट देखो सेवंथ हाउस में, बोलिए आप इसके लिए दूसरों से अप्रूवल लेते हैं। तो ये अप्रूवल जो है लेना छोड़ दीजिए। फर्स्ट हाउस में है तो आप अपने लिए काम करना चालू कीजिए, वो प्लांट्स आपको ऊपर उठाते हैं, तो उस टाइम पे आप सामने वाले को नहीं देखते, पार्टनरशिप्स नहीं बनती हैं। तो जुपिटर सेवेंथ क्या बोला गया, मंदिर मत जाइए। लाल किताब कहती है मंदिर मत जाइए, क्यों, आप वहां से अप्रूवल लेने की कोशिश कर रहे हैं कि मंदिर में जो हो रहा है वो ठीक है, आप बोल नहीं पाएंगे। तो वो कहते हैं कि मंदिर मत जाइए, ज्यादा पुजारियों के चक्कर में मत पड़िए, क्योंकि आपको अप्रूवल की जरूरत पड़ेगी। वो बोलते हैं जाओ मत यार, तुमको ना जरूरत ही नहीं है। पर मैं बोलता हूँ कि कर्जा है बीवी का, तो वो देने के लिए ना तिरुपति बालाजी जाइए एक बार। तो ये जितना भी वो है ना, इस तरीके से अगर आप देखेंगे चार्ट को डिवाइड करके, यू विल फाइंड आउट कि ये ना बहुत बड़ा सिस्टम है अपने आप के अंदर, कि एक इंसान इंटरनली कैसा सोचता है, वो इंटरनली क्यों बिहेव कर रहा है इस तरीके से। किस प्लांट, किसी बंदे के नहीं है टेंथ हाउस से इलेवेंथ हाउस से नाइन्थ हाउस प्लांट, वो क्यों इनिशिएटिव्स नहीं लेता, वो क्यों इतना पुश की जरूरत पड़ती है। लाइक एक चार्ट है उसके अंदर सारे प्लांट्स ना नाइन्थ हाउस में, पूरा का पूरा वो बन गया है, क्या बोलते हैं क्लस्टर बन गया है, लेकिन लिब्रा में है। तो ये बंदा इतना ईमानदार है अपने बॉसेस के लिए, कंपनी के लिए, कि उनके वो कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, तो इससे जॉब नहीं छूटता। इसको कितना भी धक्का दो ना, इसको कितना भी समझाओ कि ये बिजनेस कर ले, ऐसा कर ले, नहीं छूटता इससे जॉब, क्योंकि इसको ना अपने डेवलपमेंट की कोई टेंशन है ही नहीं। तो ऐसे लोगों को जिनका बिलीफ सिस्टम नहीं टूटता हो, और बिलीफ सिस्टम टूटना बहुत बड़ी बात है, जब आपका बिलीफ सिस्टम टूटता है ना आपको पूरी जिंदगी बदलती है। तो जिनका बिलीफ सिस्टम नहीं टूटता हो तो उस वाले उसके प्लांट की रेमेडी करवाइए, उसको उसके एक्सट्रीम पे लेके जाइए, क्योंकि आप उसी से डरते हैं जिसको आप समझते नहीं है। तो इसका जुपिटर सेवन था, मैं उसको बोलता हूँ कि आपको धर्म पढ़ना चाहिए, आपको धर्म इतना पढ़ना चाहिए कि आप उसके अंदर रेडिकलिज्म उसको प्रमोट कर पाए, उससे आर्ग्यू कर पाए ना। तो जितने भी लोग आप देखना, जितने भी लोगों ने धर्म के खिलाफ जाके काम किया ना, उनके दो प्रोमिनेंट प्लैनेट्स मिलेंगे, जुपिटर सेवन या जुपिटर लिब्रा या मरकरी नाइन। क्योंकि मरकरी नाइन तो वो लोग मिलेंगे जिन्होंने अपना धर्म चालू कर लिया, जिन्होंने कहा मेरे पीछे धर्म चलाइए, मैं ही धर्म हूं, वो मरकरी नौ मिलेंगे आपको। तो ये अपने प्लांट्स के अंदर देख के अपना बिलीफ सिस्टम, दूसरा एक काम करके लेके आना है, नेक्स्ट दो क्लासेस तो रेमेडीज की हैं, तो टेक्निकल पार्ट यहाँ पे खत्म हो जाएगा। मेरे को पता तुम लोगों को रेमेडीज में ज्यादा मजा आता है, पर ना रेमेडीज ना तभी अच्छी लगती हैं जब प्रेडिक्शन पता हो, तो पता हो कि किसको पकड़ना है, किसको कौन सा प्लांट यहाँ पे किसके लिए रिजल्ट देगा। तो पहली क्लास एक्चुअली उसमें उसी चीज़ की है कि आपकी चार्ट में आप कौन सी रेमेडीज दे पाते हो। जैसे कि मांत्रिक, मंत्र कौन किसका दिया हुआ काम करेगा, तो मंत्र देने के लिए या मंत्र ग्रहण करने के लिए एक बहुत बेसिक सी क्वालिटी है कि आपका पांचवा घर सूर्य आपके चार्ट का बलवान होना चाहिए। तो तीन टाइप के मंत्र हैं, बीज मंत्र, सगुण मंत्र, निर्गुण मंत्र। कौन सा मंत्र कौन दे पाएगा, आपके चार्ट में कौन सी क्वालिटी है कि आप वो मंत्र दे सकते हैं। आप जब क्लाइंट को रेमेडी देते हो तो जरूरी थोड़ी क्लाइंट की रेमेडी काम करेगी, डिपेंड करता है ना कि आपके हाथ की एनर्जी वहां पे कितनी अच्छी है। तो मांत्रिक कौन है, जो लाल रंग के कपड़े पहनते हैं, नंगे पैर रहते हैं, हवन करते हैं डेली, हाई पेथ वाले लोग होते हैं। हाई पेथ मतलब सूर्य लगन में होना चाहिए, हाई पेथ तभी हाई होगा ना, सूर्य मंगल अच्छी जगह बैठे होंगे, तो पेथ हाई नहीं होगा। तो पेथ हाई कैसे पता चलेगा, कि चेहरे पे दाने या स्कार फेसेस
बॉडी फैट नहीं होना चाहिए, क्यों? क्योंकि पतलो होके जाएगा और फैट बॉडी है तो पैथाई होगा तो बहुत एक्शन ओरिएंटेड, हमेशा काम करने वाले, लीन बॉडी, बाल कम, बड़ा माथा, ये पित्त, जिसका पित्त हाई होगा उसी क्वालिटीज हैं। जिसका कफ हाई है, जुपिटर, आपको पता है वो बंदा पतला मिलेगा ही नहीं, देखा हुआ फेस मिलेगा, हमेशा हंसता हुआ फेस मिलेगा, क्यों? क्योंकि जुपिटर का इफेक्ट रहेगा उसके अंदर, वो बंधन पतला नहीं मिल सकता। अगर जुपिटर जुपिटर अगर पतला हो गया है तो मतलब जुपिटर या तो वो बैठा पित्त वाले साइन में है कि जुपिटर काम ही नहीं कर रहा, तो जुपिटर लगन में एरीज में है, आप बोलते जो आपका जुपिटर काम नहीं करेगा, कोई कोई आपको जुपिटर की चिंता की बात ही नहीं है, क्यों? क्योंकि वो इतने पित्त साइन में है कि वो अपनी एनर्जी दे नहीं पाएगा, वो इतने एक्शन ओरिएंटेड साइन में है कि वो अपनी एनर्जी, क्योंकि जुपिटर को काम करने के लिए शांति चाहिए होती है, सब्र चाहिए होता है, एरीज में उसको सब्र मिलेगा क्या? और वो सबसे ठंडे साइन में पहुंच जाता है तो साइनस दे देता है लिब्रा में, ठीक है? तो जुपिटर लिब्रा का मिले तो आपको पता है कि साइनस होना ही होना है, क्योंकि जुपिटर कफ का कारक है और ठंडे साइन में पहुंच गया है, तो शरीर को कितना भी मेंटेन करो आपको पता है फैट रिलेटेड इश्यूज आएंगे। तो आपको ना उस किसी भी इंसान के चार्ट को देख, चार्ट को देखने से पहले उसकी बॉडी को देख के पता होना चाहिए कि किसके अंदर ना कितना पित्त, कितना वात, वात मतलब हवाइयां उड़ी हुई, पतला चेहरा, डिपेंडिंग ऑन सैटर्न लगन में बैठा हुआ, अनएक्सेप्टेबल फिगर, देखते ही लगे कि यार इससे डर लग रहा है, पैसे नहीं चुरा, पैसे नहीं मांग ले यार ये, क्यों? क्योंकि सैटर्न लगन में मिला है। कितना भी अमीर अमीर हो जाए वो अमीर लगता है सैटर्न लगन में। तो नीरज को देख के पता चलता है पता चलता है ये, ठीक है? ओम को देख के पता चलता है कि ये वात वाला बॉडी है, ठीक है? साई प्रभाकर को देख के पता चलता है वात वाला बॉडी है, ठीक है? तो इन सबको देख के पता चलता है, इनकी शक्ल के पता चलता है, ठीक है? हेमंत को देख के, हेमंत जी को देख के पता चलता है, ठीक है, ये वात वाला बॉडी है, पित्त वाला बॉडी नहीं हो सकता ये, तो पित्त वाली बॉडी अलग नजर आते हैं। गुलाब को देख के पता चलता है, हाँ ठीक है, पित्त अच्छा है। गिरीश नायर को देख लो, बाल से पता चल जाता है, आपको ज्यादा सर्दी लगाने की जरूरत ही नहीं ना, शक्ल देख के पता है लोगों की कि किसको क्या होना है। मीनाक्षी जी को देख लो, पता चल रहा है ना शनि लगन में है इनको, तो उनको मैं जानता हूँ क्योंकि ये ऑफिस में आई थी, ठीक है? पर आपको ये सारी चीजें पता है कि ये जिसका सूर्य अच्छा नहीं है वो मंत्र नहीं दे सकता, बहुत सिंपल चीज है, आप ले भी लो काम नहीं करेगा। जिस तरीके से टाटा फोन लेने से कोई फर्क नहीं पड़ता ना, टाटा फोन बनाने लग जाए कल को तो आपको लगेगा यार ये सैमसंग का, सैमसंग फोन बनाने मशहूर है, टाटा गाड़ियां बनाने के लिए मशहूर है, स्टील्स के लिए मशहूर है, वो एक उसका एक वो है, ठीक है? तो इसी तरीके से ना हम देखेंगे कि किसके कौन कौन से अलग अलग कॉम्बिनेशन है, अलग अलग रेमेडीज पहले लेक्चर में करना है एक्चुअली, क्योंकि सबसे बड़ा वो है। दूसरे लेक्चर में हमको करना है कि आसन क्या होता है, कौन सा आसन, कौन सी उंगली, कौन सा दिन, कौन सा नक्षत्र, किन चीजों के लिए होता है, इसके एक्चुअली वो प्री रीड्स हैं। क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि कौन से आसन में बैठना चाहिए, कौन सी उंगली से करना है, किस तरीके से इस्तेमाल होता है, जब तक नहीं पता तब तक रेमेडीज करने का फायदा नहीं, क्योंकि रेमेडीज का बेसिस है। तो पर मेगा अब तो ना, हाँ पर मेगा पता है अब ना एक ना मेजर चेंज आने वाला है, तुमको बता रहा हूँ, तो हम जो बोलते ना मेरे प्रेडिक्शन नहीं कहते सर, आप मैं बता रहा हूँ मेजर चेंज आने वाला है, बड़ा चेंज है। अच्छा ही होगा सर, आपने बोला है तो। हाँ अच्छा है, पांचवा है, पांचवा घर से। अरे वाह, थैंक यू सर। सर आज से 1 साल 2 महीने 15.5 दिन पहले आप मिले थे मुझे, 17 जून 2020, तब से सर लाइफ में बहुत बहुत बड़ा चेंजेस आया है, बहुत बड़ा। और ये जो चीज है ना, जो अब आपने अपने प्लेटफॉर्म पे लॉन्च भी किया है, तो ज्यादातर तो मैं जो भी आपने सिखाया है वो कर्म ही सिखाती हूँ। तो मैं देखा ढाई ढाई घंटे की आपकी वो जाती है, क्या बोलते हैं, कंसल्टेशंस, तो वो मानी मेरे को बोला सर हम ना वो प्लेटफॉर्म लेना था कोई, कि वो पर मिनट के हिसाब से चार्ज करते हैं, 10 रुपये पर मिनट का कॉल। मैंने कहा ऐसा है अगर वो मेगा के उसमें जाएगा ना तो ना पैसे हमको जेब से देने हैं, तो ढाई घंटे का हमारा कंसल्टेशन लेते हैं लोग, 2.5 घंटे 3 घंटे का। और अच्छा ये लगभग सारी कंसल्टेंट्स मेरे को देखा अच्छा करते हैं, ठीक है ना,
मना हमेशा मैंने आपको सबको पहले बता बोला कि हम कोई वॉशिंग मशीन नहीं बेच रहे, हम बहुत डिफरेंट बिजनेस के अंदर, तो अगर हम उस किसी से पैसे ले रहे हैं तो वो उसका वर्थ सामने को जाना चाहिए, उसका जिंदगी बदलना चाहिए उस कंसल्टेशन से। हाँ सर, काफी पॉजिटिव फीडबैक मिले हैं और ये होता है कि रेमेडी दी तो मुझ पर भी इम्पैक्ट होता है, मार्स सैटर्न की दी तो हाथ थोड़ा कटा और कुछ ग्राहु की दी थी तो उसका भी काम हुआ, मेरा भी थोड़ा ग्लास वगैरह टूटा तो पता चल जाता है काम कर गई है वो। सर सब आप ही का दिया हुआ है जो आपने सिखाया है। तो एक चीज सर, जैसे कि ब्लैंक चार्ट में तो ना एक्वेरियस 11 और स्कॉर्पियो 8, राहु केतु 11 से 8 ही चलते हैं, और लाइफ में ना इंसान 1 to 8 में ही और 11 to 8 में ही है, वो 9 और 10 पे जाना ही नहीं चाहता है, बिना गुरु के सेजिटेरियस और बिना कर्म के कैप्रिकॉन। तो सिर्फ आपका यही एक कॉन्सेप्ट है, हाँ एक यही जो दो हाउस है ना 9th और 10th, मैं सिर्फ वही बताने की कोशिश करती हूँ, पता नहीं जो भी आपसे सीखा है सर, सब कुछ आपका है। अच्छा, और तुमको अभी 5वें घर से रहते, तुम मैं बता रहा हूँ तुम्हारे घर में ना, सही तुमने ना अभी 5वें घर से रिलेटेड अपने घर के एंट्रेंस में ना कुछ नया करा होगा, कुछ तो लाए हो, तुम्हारा 5वां घर एक्टिवेट होगा बहुत अच्छे तरीके से। सर मैंने रुद्राक्ष लिया, आपको मैसेज किया था, एक रेयर फॉर्म ऑफ रुद्राक्ष, गढ़गौरी रुद्राक्ष, मैंने नेहा मैम को मैसेज किया था, वो मरकरी क्लास के बाद ही एक्टिवेट हुआ था। ठीक है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, थैंक यू सर, थैंक यू, मेरे को बताना जब हो जाए कुछ अच्छा तो। ठीक है अभी ना एक दो लोगों का रीडिंग किया था सर, उनके 10th हाउस में था शायद, वो था वो सैटर्न था और राहु था सर, तो मैं उनसे पूछा था आप किसी ऐसे घर में रहो जिसमें इंग्लिश ब्रिक बनी है, बोले हाँ भाई मैं उधर रहता था, क्या नाम है, लखनऊ में लखोटिया करके घर है, लखोटिया वाली लकड़ी से बनता है भाई, बोले कैसे पता चल गया, पता चल रहा था, फिर मैं तो लग रहा था उनके पूरे भाई बहनों के ना चार्ट देखे ना तो सब में मंगल का प्रॉब्लम था, पूछा भैया तुमको क्या भाई वो प्रॉपर्टी डिस्प्यूट है क्या, बोला हाँ भाई मेरी देख फैक्ट्री भी गई, पता है फैक्ट्री में भी हिस्सा नहीं दे रहे ना, घर में हिस्सा दे रहे ना उसमें किसी में नहीं दे रहे, मैंने कहा छोड़ दे यार क्या लेना। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, क्या मेगा क्या दिया है आपको, जब मैं पूछता हूँ तो बताते नहीं हो तुम लोग, मैं कह रहा हूँ कि कुछ आया है सर, वो बहुत सडन इवेंट है, मतलब मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा है, मैं परसों गई थी टेंपल में, तो वहां पर बहुत ओल्ड लेडी हैं जो शायद 50 साल से यहाँ केयर टेकर है मंदिर की, तो उन्होंने मुझे बोला था कि मैंने उनके पैर छुए तो वो बोली कल आना बेटा, अपनी प्रॉब्लम बताई थी मैंने जो आपको पता है, तो कल मैं सडनली गई, उन्होंने सब आशीर्वाद दिया और बहुत कुछ चीजें दी है, तो मैं कल ही लेके आई, तो मुझे अभी क्लिक हुआ। तो वो ना वो कह रहा हूँ कि प्रेडिक्शन करते वक्त ना तो कई बार दिमाग में नहीं आता, इस तरीके से आता है बाद में, कोई बात नहीं, तुमसे अच्छे यूट्यूब वाले हैं, यूट्यूब वाले एटलीस्ट बता देते हैं उसी टाइम पे कि हाँ सर हो गया ये काम। सर साक्षात जुपिटर जब सामने बैठे हो ना तो मतलब कुछ याद नहीं रहता, आपका वो प्रेडिक्शन याद है मुझे जो आपने जब जब बोला है वही सही होना है। ठीक है, अच्छी बात है, अभी होने वाला है वो 5वां घर। ठीक है ना, थैंक यू सर, थैंक यू सर। नूतन व्यास नमस्कार मैम। सर एक तो जो ये भृगुनंदी नाड़ी की बुक पढ़नी शुरू करी तो उसमें ये लिखा हुआ है कि जिस भी एस्पेक्ट को आप देख रहे हैं तो उस प्लेनेट को देखें और वो जिस साइन में बैठा है देन 7th and 12th फ्रॉम इट, एंड वो उन्होंने कहा कि जब जुपिटर उस पे से ट्रांजिट करेगा तब भी उस साइन का रिजल्ट देगा, क्योंकि उसको एस्पेक्ट कर रहे हैं, उससे यही मतलब यही बेस है, जैसे किसी की एजुकेशन देखनी है तो उसमें मरकरी से देखेंगे, इस तरह से करना है। हाँ वो कारक यूज कर रहे हैं थ्रू आउट द बुक। और दूसरा सर एक 2-4 बारी से हिमाकत कर रही हूँ मैं कि आप यूट्यूब में जब आंसर करते हैं लोगों के कुछ क्वेश्चंस वो मैं नॉर्मली मैं काफी देर में देखती हूँ आपका वीडियो, जैसे 21 आवर्स पहले आ रहा है तो मैं उस टाइम का आपकी प्लेस का चार्ट बना के देखती हूँ टू अंडरस्टैंड कि हाउ यू गेव दैट प्रेडिक्शन। तो अभी आपने एक को दिया था केतु 8th हाउस में था उस चार्ट में कि घर के दो दरवाजे हैं एक दरवाजा बंद कर दीजिए। अच्छा वो मुझे सिर्फ रीजनिंग थोड़ी समझ में नहीं आई, कोशिश लास्ट वाले लेक्चर लास्ट वाले वीडियो का प्रेडिक्शन लास्ट वाले यूट्यूब में था सर। अच्छा तो उन्होंने कंफर्म किया उसको
नहीं, उसका आंसर नहीं आया हुआ था सर। अच्छा ठीक है। और मैं क्योंकि कुछ जो कुछ कन्फर्मेशन आए, मैंने 10 या 12 लोगों पे करा, 10 या 12 प्रेडिक्शन दिए फटाफट, और उसके फिर मैं उठ गया था। तो जिनके जिन जिनके आ गए थे उनको मैं, जिनका आंसर उसी टाइम पे लगातार आ गए थे तो मैंने देख लिया था कि ठीक है आओगे, जिसका नहीं आया तो उसको वेट करना पड़ेगा। मेरे को भी नहीं पता, बिकॉज सी ऑनेस्टली मेरे को नहीं पता कि मैंने उस टाइम पे ना कौन सा, क्योंकि मैं इतना रैंडमली देख रहा होता हूँ उस टाइम पे, और वो ट्रांस का स्टेट है ना कि जब आपको प्रेडिक्शन का मूड होता है, तो मैं किसी किसी वीडियो में कर देता हूँ ये। इससे मैं काफी टाइम से ये कोशिश कर रही हूँ उस तरह से चार्ट्स बना के प्रश्न से आंसर्स निकालने के लिए टेक्निक्स। प्रश्न ही है वो, एक्चुअली प्रश्न ही है और कुछ भी नहीं है, वो प्रश्न से ही बनेंगे सारे के सारे आंसर। राइट जी। नमस्कार सर। नमस्कार जी। सर बस यही कहना था कि एक ना बड़ी आनंददायक स्थिति रहती है आजकल मेरी, और मेरा कोई दिल नहीं करता कि मेरे से कोई बात मत करो। ज्योतिष में मैं घुमा रहता हूँ, लेकिन आई डोंट वांट टू मेक एनी प्रेडिक्शंस, आई डोंट वांट टू टॉक टू एनीवन, आई डोंट वांट टू रेकमेंड एनीथिंग टू एनीवन। बस है कि मैं ज्योतिष पढ़ता हूँ, उसके बारे में सोचता रहूँ, और उपायों के सर जो लॉजिक है वो अपने आप समझ में आने शुरू हो रहे हैं धीरे धीरे। ऐसे ही होता है, वो धीरे धीरे आएगा और फिर वो अच्छा लगने लगता है, फिर अपना अपना सिस्टम बन जाता है। सर कुछ एक ना ये है कि जैसे कुछ प्रेडिक्शंस अगर घर पे अप्लाई करने की कोशिश करती हो तो घर वालों को कहती कि ये चीजें फेंक दो या ये हिला दो। नहीं, घर वाले नहीं मानते, मेरे घर वाले नहीं मानते, मेरे को बताता हूं, घर वाले कम मानते हैं। मैं मेरे से सीखो ना, क्यों क्यों नहीं मानते, सीखते तुम लोग मुझसे, मेरे घर वाले कौन से मानते हैं। पर मैं क्या कहता हूँ ना कि जब तुम्हारे घर वाले किसी बात को नहीं माने, जब वो ऐसी बात बोले कि ये कर्टेंस नहीं बदलने या ये ऐसा नहीं रखना या यहाँ पे हमें कंस्ट्रक्शन करवाना है, तो क्या करो उनके लिए 3 प्रेडिक्शन करो अच्छे अच्छे, हाँ डराने वाले, कि तुम अगर ये करोगे ना तो देखो ऐसे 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 हो जाएगा, तुमने लास्ट टाइम ऐसे करा था तो ऐसे ऐसे हुआ था नहीं हुआ था। तो उसके बाद ना वो तुमको पैसा भी देंगे, तुमसे सारी बात भी सुनेंगे, ठीक है, और वो पर्दे तक अपनी मर्जी के नहीं लगाएंगे। तो मैंने आज ही पर्दे बदलवाए हैं चले घर में, इसी तरीके से मैंने कहा ये जो सांप का पैटर्न बना रखा है ना, इसी से सब लोग घर में बीमार हैं, नानी नानी के घर में बीमार चल रहे हैं ना लोग, इसी ऐसे बीमार हैं, तुमको ये पर्दे हटा देने चाहिए। तो वो ऑलरेडी हट चुके हैं ना, तो तुमको पता होना चाहिए कौन कहाँ दबता है। सर वो ही बैकयार्ड में वॉशिंग मशीन काफी टाइम से पड़ी थी, उसका कोई पार्ट नहीं मिल रहा था मार्केट में, तो पापा कह रहे थे मैं ठीक करवा लूंगा, वो करवा नहीं करवाते, वो किसी के मैंने, वो किसी के पापा ठीक नहीं करवाते, इतनी डांट पड़ी मुझे कि ऐसे दे दी तो नहीं है वो। हाँ नहीं तो एक काम करते, उनको बोलते कि देखो आपके जो ब्रदर वो बीमार पड़े हुए ना, वो ऐसी ऐसे बीमार पड़ गए। सर और एक ना सैटर्न मार्स, सैटर्न एंड सैटर्न बैकयार्ड में रखा हुआ है, तो उनको बोलो कि आपके पैसे फंसे हुए हैं ना, नहीं निकलते तुम्हारे पैसे सारे पीपीएफ के। सर यही हुआ रिटायरमेंट पे, पापा के अपना जीपीएफ भी रिलीज नहीं हुआ और पेंशन भी नहीं लगी, तो मैंने पापा को बोली ये चीज, एंड इवन हमारा जो गेट के सामने फर्श था, फ्लोर था, वो दबा हुआ था, उसकी टाइल वहां पे बारिश के करके पानी खड़ा हो जाता था, तो वो भी मैंने मम्मा को बोला। बट कोई भी अगर मैं रेमेडी ये बोल इस बात से रिलेट करती ना कि फिर मेरी शादी नहीं होगी, क्योंकि वो शादी के लिए सारा टाइम मेरे पीछे पड़ी रहती है, तो फिर वो चीज वो बहुत जल्दी करवा लेते हैं। हाँ तो उनको बोला नहीं, अब तो मैं कह रहा हूँ तुम्हारे घर के बैकयार्ड में कबाड़ पड़ा हुआ है, तुमको पैसा नहीं आएगा, बहुत बहुत सिंपल चीज, तुमको मेन जगह से पैसा आएगा बैकयार्ड से, मतलब जो एक्स्ट्रा इनकम होता है, जो सेकेंडरी इनकम होता है, वो नहीं आएगा, बहुत सिंपल चीज है, ठीक है। तो पीपीएफ का पैसा है, पीएफ का पैसा है, इन्वेस्टमेंट्स फंड्स हैं, जो भी है नहीं आएगा, तुम डिजर्व ही नहीं करते उस पैसे को, बहुत सिंपल सी चीज़। तो क्या करो, नहीं इमोशनल ब्लैकमेल नहीं है ये, बिल्कुल लॉजिकल वो है, मैं तुमको कह रहा हूँ कि पैसा आएगा तुम करके देख लो, तुम्हारा पैसा अटका हुआ हो तो अगर नहीं आ रहा है तो इसी तरीके से ना चीज़ों को करवाया जाता है। अगर नहीं करें ना हम लोग ये काम, तो ये तो हमको घर में पानी ना पूछें कि इनके कहने से होता क्या है, ठीक है। तो इसी तरीके से इनसे काम करवाया जाता है, तो तुम ये काम करने लग जाओगे ना, सारे रिश्तेदार सारे घर वाले लाइन पे चलते हैं, कोई बदतमीजी नहीं करता, कोई फालतू नहीं बोलता, इसी तरीके से करते, ठीक है।